जैसे ही आप दरवाजा खोलते हैं, तेज रोशनी आपकी आंखों में प्रवेश करती है और एक नर्व सिग्नल भेजती है जो आपकी पुतलियों को सिकुड़ने का आदेश देता है ताकि आपकी आंखों में कम रोशनी जाए। लेकिन आपके दिमाग के अंदर कुछ दूसरी नसें भी पास पास मौजूद होती हैं, जिनमें एक ऐसी नस भी शामिल है जो आपकी नाक और साइंस से जुड़ी होती है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इन नसों के सिग्नल कभी कभी आपस में उलझ सकते हैं, इसलिए जब तेज रोशनी आपकी आंखों पर पड़ती है तो आपका दिमाग उसे नाक में हुई जलन समझ लेता है और इसी वजह से आपको अचानक छींक आ जाती है।